हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ प्रताप पांडे एंड आई वेलकम यू ऑल इन पढ़ाई में डीजी। एंड आज जो चैप्टर हम स्टार्ट करने वाले हैं उस चैप्टर का नाम है पैकिंग, जो कि बी हाइव से लिया गया है क्लास 9 की। तो आगे देखते हैं पैकिंग है क्या। एक्चुअली पैकिंग बहुत ही फैमिलियर वर्ड है और पैकिंग के बारे में हम सब आप जानते हैं कि किस तरीके से पैकिंग कब होती है, जब हमको कहीं जाना होता है। और फिर उसके बाद पैकिंग के समय कितनी सारी जो है बातें होती हैं, किस तरीके से हम पैकिंग करते वक्त बहुत परेशान होते हैं, किस तरीके से बार बार कोई चीज़ भूल जाते हैं। तो ये तो है एक्चुअली में पैकिंग की बातें। तो आगे देखते हैं। तो चलो पहले कुछ बातें करते हैं। बिफोर यू रीड, डू यू लाइक गोइंग टू ऑन ट्रिप्स? व्हाट काइंड ऑफ ट्रिप्स डू यू एंजॉय मोस्ट? तो क्या आप ट्रिप पे जाना पसंद करते हैं और किस तरीके की ट्रिप्स आपको बहुत ज़्यादा पसंद है? तो ये तो आपका अपना जो है जवाब होगा कि किस तरीके। हाँ, ट्रिप पे जाना तो मुझे लगता है सबको पसंद होता है। हाउ डू यू फील अबाउट हैविंग टू पैक फॉर अ ट्रिप? अच्छा, ट्रिप पे जाना सबको पसंद होता है, लेकिन पैकिंग करना किसी को पसंद नहीं होता है। बहुत ही कम लोग होते हैं जिनको पैकिंग करना पसंद होता है। अक्सर जो है ये काम जो है घर में ज़्यादातर जो है मम्मी पे छोड़ दिया जाता है और इस तरीके से मम्मी ही होती हैं जो कि क्या करती हैं, पैकिंग करती हैं। हैव यू एवर डिस्कवर्ड ऑन अ ट्रिप दैट यू हैव फॉरगॉटन टू पैक अ फ्यू थिंग्स यू वेरी मच नीड और दैट यू कांट फाइंड देम ईजिली? अच्छा, कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप किसी ट्रिप पे गए और कोई ऐसी चीज़ भी भूल गए जो कि एक्चुअली में आपको बहुत ज़्यादा उसकी ज़रूरत थी और आप उसको ढूंढ भी अब नहीं पा रहे हैं? डज दिस मेक यू एंग्री? अच्छा, उसमें क्या गुस्सा आता है? तो डेफिनेटली आता है और ऐसा सबके साथ होता है मुझे लगता है। मेरे साथ तो अक्सर होता है। मैं कभी भी ट्रिप पे जाता हूँ तो जो सबसे ज़्यादा भूलने वाली चीज़ें मेरी क्या है, टूथब्रश और टूथपेस्ट है। मैं सबसे ज़्यादा भूलता हूँ। और फिर अक्सर मैं क्या नाम है जब पहुँच जाता हूँ वहाँ पे, जो तो मुझे आता है अरे मैंने टूथब्रश या फिर टूथपेस्ट पैक नहीं किया। अक्सर कई बार ऐसा होता है मैं ट्रेन में होता हूँ तब मुझे आता था अरे मैंने टूथब्रश तो पैक ही नहीं किया। और फिर मुझे लगता है ओ माय गॉड, अब चलो नया ख़रीदना पड़ेगा वहाँ पे जाके। तो ये तो मेरे साथ है। और अक्सर जब मैं कभी घर पे जाता हूँ तो मम्मी पापा के पास, तो फिर वहाँ से अक्सर मैं कुछ ना कुछ वहाँ पे छोड़ के आ जाता हूँ, चाहे मेरी शर्ट हो, चाहे मतलब पैकिंग के मामले में थोड़ा कच्चा हूँ मैं। तो नरेटर की यहाँ पे शायद उसकी भी स्थिति कुछ ऐसी ही है। डज दिस मेक यू एंग्री और डज इट मेक यू लाफ एट योर सेल्फ? तो कई बार क्या होता है, गुस्सा भी आता है कि कैसे भूल सकते हैं। चलो आगे देखते हैं, इस डिस्क्रिप्शन को पढ़ते हैं आखिर में क्या है इस डिस्क्रिप्शन में। तो सबसे पहले हम लोग बातें करते हैं। आई सेड आई वुड पैक। तो जो नरेटर है वो कहता है कि मैं पैक करूँगा, मतलब कहीं जाने की तैयारी होती है तो नरेटर कहता है कि मैं पैक करूँगा। आई रेदर प्राइड माई सेल्फ ऑन माई पैकिंग। तो एक्चुअली में नरेटर कहता है कि मुझे थोड़ा सा एक्चुअली में अपनी पैकिंग पे क्या है, प्राइड मतलब थोड़ा सा गर्व महसूस होता है कि मैं पैकिंग में काफ़ी अच्छा हूँ। पैकिंग इज़ वन ऑफ दोज मेनी थिंग्स दैट आई फील आई नो मोर अबाउट देन एनी अदर पर्सन लिविंग। और कहता है पैकिंग वो चीज़ है जो कि क्या नाम है, मुझे लगता है कि मैं सबसे ज़्यादा जानता हूँ किसी भी व्यक्ति से ज़्यादा जो कि इस दुनिया में इस धरती पर है, उससे कहीं ज़्यादा मुझे पैकिंग के बारे में पता है। इट सरप्राइजेज मी माई सेल्फ। यहाँ तक कि ये खुद मुझे ही सरप्राइज़ करता है कई बार कि आखिर में पैकिंग में इतना अच्छा मैं कैसे हो सकता हूँ। समटाइम्स हाउ सच थिंग्स आर देयर। एक्चुअली में कई बार जो है मतलब किस तरीके से ये चीज़ मेरे अंदर है कि मैं पैकिंग में बहुत अच्छा हूँ, मुझे खुद ही सरप्राइज होता है। आई इम्प्रेस द फैक्ट अपॉन जॉर्ज एंड हैरिस एंड टोल्ड देम दैट दे हैड बेटर लीव द होल मैटर एंटायरली टू मी। और एक्चुअली में मैंने जो है ये फैक्ट किसको बताई, जॉर्ज और हैरिस को बताई। और मैंने उनसे कहा कि खैर एक काम करो कि तुम लोगों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, पूरा का पूरा मामला किस पे छोड़ दो, लीव द मैटर एंटायरली टू मी। और उसने कहा कि पूरा का पूरा मामला किस पे छोड़ दो, मुझ पे छोड़ दो। और इस तरीके से क्या होगा, आपकी पैकिंग एकदम बिंदास होने वाली है और आप लोग क्या करो, जाओ। एक्चुअली में उसका इंटेंशन ये नहीं था, जब वो कहता है कि पूरा मामला मुझ पे छोड़ दो, मैं पैकिंग करूँगा, उसका इंटेंशन तो कुछ और ही था। तो पता चलेगा कि आखिर में उसका इंटेंशन क्या था। दे फेल इन टू सजेशन विद दी रीडीनेस। और अच्छा, तुरंत उन लोगों ने क्या किया, सजेशन को एक्सेप्ट भी कर लिया। तो यानी दे फेल इन टू, तो फेल इन टू का मतलब क्या होता है कि उस दे एक्सेप्टेड इट, मतलब उस सजेशन को उन्होंने क्या किया, एक्सेप्ट कर लिया। विद रीडीनेस, रीडनेस का मतलब हाँ हाँ एकदम बिल्कुल से एकदम तत्काल रूप से कि बिना किसी बहस के उसको क्या किया, वो एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ हाँ बिल्कुल, अरे हम लोग एकदम बिल्कुल सही करो, तुम ही पैकिंग करो, हम लोग नहीं कर पाएंगे। दैट हैड समथिंग अनकैनी अबाउट इट। और वो क्या थी, थोड़ा सा स्ट्रेंज था। मतलब इस तरीके से बिना बहस के वो लोग एक्सेप्ट कर लिए, ये क्या बात थी, थोड़ी मुझे स्ट्रेंज लगी। लेकिन कोई बात नहीं, अब तो मैंने कह ही दिया था कि पैकिंग मैं करूँगा और वो सब एक्सेप्ट भी कर लिए थे, तो मेरे पास कोई रास्ता भी नहीं था। जॉर्ज स्प्रेड हिमसेल्फ ओवर द ईजी चेयर। अब जॉर्ज क्या करता है, फैल जाता है ईजी चेयर पे, मतलब ईजी चेयर पे पहुंचा, हाँ पैकिंग तो तुम करने वाले हो तो मैं क्या करूँगा, मैं चल रहा हूँ। एंड हैरिस
कॉक्ड हिज लेग्स ऑन द टेबल, और हैरिस क्या करता है अपने पैरों को जो है कॉक्ड मतलब होता है पैरों को क्रॉस पोजीशन में करके बैठ जाना। तो जो है टेबल पे बैठा और अपना पैर इधर उधर क्रॉस पोजीशन में करके बैठ गया। दिस वॉज हार्डली व्हाट आई इंटेंडेड, एक्चुअली में ये नरेटर ने नहीं सोचा था कि ये कुछ इस तरीके से ऐसा होने वाला है। उसने नहीं सोचा था कि एक्चुअली में ये मामला उल्टा पड़ जाएगा और जो है वो पूरी पैकिंग बेचारे को अकेले करनी पड़ी थी। व्हाट आई हैड मीन्ड ऑफ कोर्स वाज दैट आई शुड बॉस द जॉब, एक्चुअली में उसका मकसद ये था कि वो पैकिंग करेगा, लेकिन क्या करेगा, ही विल एक्चुअली बॉस द जॉब, मतलब वो पैकिंग करेगा, बाकी के लोग सामान उठा के उसको देने वाले हैं, ऐसा उसने अपने मन में सोचा था। लेकिन उसका मामला उल्टा पड़ गया, वो दोनों और चालाक निकले, जाके बैठ गए। एंड दैट हैरिस एंड जॉर्ज शुड पॉटर अबाउट अंडर माई डायरेक्शंस, और उसने क्या सोचा था कि हैरिस और जॉर्ज क्या करेंगे, उसके डायरेक्शन में, ए हैरिस ये वाला सामान लेके आओ, ए जॉर्ज वो वाला सामान लेके आओ, इस तरीके से मैं ऑर्डर दूंगा और वो लोग सब क्या करेंगे, उसको फॉलो करेंगे। मतलब पॉटर अबाउट का मतलब होता है डू समथिंग अनइम्पॉर्टेंट थिंग, मतलब डू अनइम्पॉर्टेंट थिंग्स, मतलब जो है जिस तरीके से उसको लगा कि पैकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और सामान को उठा के लाना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो वो क्या करेंगे, इन दोनों को लगा दूंगा मैं सामान उठा के लाने में और मैं खुद क्या करूँगा, पैकिंग करने में। आई पुशिंग देम असाइड एवरी नाउ एंड देन विद ओह यू, और फिर उसने सोचा था कि जब वो लोग सामान उठा के लेके आएंगे तो मैं हर बार कहूँगा, ए क्या कर रहे हो तुम्हें, कैसे लेके आए हो, ये देखो कैसा क्या, ये क्या किए हो, ऐसे नहीं लाना था, वैसे नहीं लाना था, इस तरीके से मैं क्या करूँगा, थोड़ा उनको डांटूंगा भी। हियर लेट मी डू इट, अरे छोड़ो इधर मुझे करने दो। देयर यू आर, अरे ये ऐसे देखो ऐसे करना है, सिंपल है ना, बहुत आसान है। मतलब इस तरीके से उसने मन में सोचा था कि मैं इस तरीके से उन लोगों को डांट के फिर क्या करूँगा, पैकिंग करूँगा। रियली टीचिंग देम, मतलब उनको सिखाते हुए। एज यू माइट से, मतलब जैसा कि आप कह सकते हैं कि ऐसा मेरे मन में कुछ ऐसा चल रहा था। दे आर टेकिंग इट इन दी वे दे डिड इरिटेटेड मी, और जिस तरीके से उन लोगों ने इस बात को एक्सेप्ट कर लिया था, मुझे उसने क्या किया, पूरी तरीके से इरिटेट कर दिया। मतलब अब बेचारा क्या था, परेशान था कि आखिर में मैंने क्यों कहा इन लोगों से कि तुम जो है पैकिंग मैं करूँगा, और वो सब जो है जाके चुपचाप बैठ गए। देयर इज़ नथिंग डज इरिटेबल मी मोर देन सीइंग अदर पीपल सिटिंग अबाउट डूइंग नथिंग व्हेन आई एम वर्किंग, और कहता है कि मुझे जब मैं कोई काम कर रहा हूँ और मैं देखूँ कि कुछ लोग बैठे हुए हैं आराम से, कोई काम नहीं कर रहे हैं, तो मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेशन होता है। एक्चुअली सबको होता है कि अगर आप अकेले काम कर रहे हैं और दो चार लोग बैठे हुए आराम से चिप्स कुरकुरे खा रहे हैं और जो है मज़े ले रहे हैं, टीवी भी देख रहे हैं, तो आपको क्या लगेगा, बुरा लगेगा। अक्सर घर में ऐसा होता है कि जो है जब मम्मी पापा कहीं गए हुए होते हैं, तो जब भाई बहन घर में बच जाते हैं तो क्या होता है, या तो अगर भाई बेचारा कमज़ोर पड़ गया तो बहन बैठ के टीवी देखेगी, भाई को पूरा काम करना पड़ेगा, और बहन कमज़ोर पड़ गई तो बहन के साथ वही होने वाला है कि उसको पूरा काम करना पड़ेगा, भाई बैठ के टीवी देखेगा। फिर उसके बाद जो काम कर रहा होता है बेचारा इरिटेट होता है, बार बार परेशान होता है कि ये देखो तुम बैठे हो और मुझे पूरा काम करना पड़ रहा है। आई लिव्ड विद अ मैन वंस हु यूज्ड टू मेक मी मैड दैट वे, तो उसको अपनी कुछ बात याद करते हुए कहता है कि मैं एक बार ऐसे ही आदमी के साथ रहता था जो कि बिल्कुल उसी तरीके से था, वो बैठ जाता था, फिर मुझे पूरा काम करना पड़ता था, फिर मुझे बहुत गुस्सा आता था। एक्चुअली में मेरे साथ भी ऐसा ही था। मैं जब मुझे याद है कि शायद क्लास 12 के बाद जब मैं लखनऊ में पढ़ता था, तो उस समय मेरे साथ मेरे दो दोस्त रहते थे, एक का नाम था तुफैल और एक का नाम था रिजवान, और दोनों में एक्चुअली में वो दोनों ही बहुत आलसी थे, वो दोनों कोई काम करना नहीं चाहते थे, तो और मैं थोड़ा आलसी नहीं था, तो अक्सर मुझे ही पूरा काम करना पड़ जाता था। और वो दोनों आपस में पहले झगड़ा कर लेते थे कि जाओ तुम ये करो तुम वो करो, फिर मैं कहता था भाई झगड़ा मत करो, मैं काम कर देता हूँ, और इस तरीके से क्या होता था, कई बार मुझे ही झेलना पड़ता था और दोनों झगड़ा करके आराम से बैठे हुआ करते थे। लेकिन जब वो बैठे होते थे तो मुझे इरिटेशन होता था कि ये देखो कैसे बैठे रहते हैं। और ऐसा ही एक एक्चुअली जब मैं मुंबई में पढ़ता था तो मेरा एक दोस्त सोहन था वहाँ पे, और सोहन के साथ उल्टा मैं करता था। तो सोहन जैसे ही कोई काम करने लगे मैं जाके बैठ जाता था, तब फिर सोहन इरिटेट हुआ करता था कि किस तरीके से तुम बैठे और मैं पूरा काम कर रहा हूँ। तो ये एक्चुअली में स्थिति होती रहती है। ही वुड लॉल ऑन द सोफ़ा एंड वॉच मी डूइंग थिंग्स बाय द आर टुगेदर। और फिर उसके बाद जो है कहता है कि जब वहाँ पे मैं उसके साथ रहता था तो क्या करता था, सोफ़ा पे बैठ जाता था, एकदम आराम से बैठा रहता था और मुझे क्या करता था, काम करते हुए देखा करता था घंटों तक। अब फिर मुझे ये देख के बहुत गुस्सा आता था। ही सेड इट डिड हिम रियल गुड टू लुक ऑन एट मी। ओके, वो कहता था कि उसको बहुत अच्छा लगता है जब वो मुझे काम करते हुए देखता है, मतलब मुझे देखने में उसको बड़ा मज़ा आता था काम करते हुए। और वो एक्चुअली में वो बात मुझे बहुत इरिटेट करती थी, मिसिंग अबाउट। और इस तरीके से
नाउ आई एम नॉट लाइक दैट, हालांकि जो है अब मैं वैसा नहीं हूँ। आई कांट सिट स्टिल एंड सी अनदर मैन स्लेविंग एंड वर्किंग। तो एक्चुअली कहता है मेरी आदत में ऐसा नहीं है, मैं ऐसा नहीं कर सकता हूँ कि मैं चुपचाप कहीं बैठ जाऊँ एकदम सीधा और फिर मैं दूसरे लोगों को क्या करूँ, काम करता हुआ देखूँ नौकरों की तरह। स्लेविंग एंड वर्किंग, स्लेविंग का मतलब नौकरों की तरह। आई वॉन्ट टू गेट अप एंड सुपरिंटेंडेंट, और कहता है कि मैं एक्चुअली में खड़ा होना चाहता हूँ, मैं क्या करना चाहता हूँ, सुपरिंटेंडेंट, मतलब काम को सुपरवाइज करना चाहता हूँ, मतलब काम को एक्चुअली में क्या करना चाहता हूँ कि बताना चाहता हूँ, तुम ऐसे करो, तुम ऐसे करो। लेकिन बेचारे के साथ उल्टा हो जाता है, बताने के बजाय खुद को करना पड़ जाता है। एंड वॉक अराउंड अराउंड विद माई हैंड्स इन माई पॉकेट्स, और एक्चुअली में उसके मन में क्या होता है कि मैं क्या करूं, अपने जो है हैंड पॉकेट में रख के इधर उधर घूमूं, बाकी लोगों को बोलूँ ए तुम ऐसे काम करो, है नहीं ऐसे नहीं वैसे होगा, इस तरीके से उसका मन था। लेकिन बेचारे को उल्टा पड़ जाता था। एंड टेल हिम व्हाट टू डू, इट इज़ माई एनर्जेटिक नेचर, एक्चुअली ये मेरा क्या है, एनर्जेटिक नेचर है, जिसकी वजह से मैं हर बार फंस जाता हूँ और मुझे ही काम करना पड़ता है। आई कांट हेल्प इट, मैं कुछ कर भी नहीं सकता इसके लिए। हाउएवर आई डिड नॉट से एनीथिंग, हालांकि मैंने कुछ नहीं कहा, बट स्टार्टेड दी पैकिंग, लेकिन मैंने पैकिंग को शुरू कर दिया। इट सीम्ड अ लॉन्गर जॉब देन आई हैड थॉट इट वॉज गोइंग टू बी, एक्चुअली मैं जितना मैंने सोचा था उससे काफ़ी ज़्यादा लंबा काम ये निकला। मतलब मैंने सोचा था कि शायद जो है बहुत ही आसान है, बहुत थोड़ी देर में हो जाएगा, लेकिन बाद में पता चला कि बहुत ही ये लंबा काम था। बट आई गॉट दी बैग फिनिश्ड एट लास्ट, लेकिन फाइनली मैंने क्या किया, बैग को कंप्लीट ही कर लिया, मैंने उसको आखिर में पूरा पैक ही कर लिया। एंड सेट डाउन ऑन इट एंड स्ट्रैप्ड इट, और उसके ऊपर बैठ गया, फिर उसको मैंने क्या किया, उसको बांध दिया। एंड यू गोइंग टू पुट दी बूट्स इन, और जब मैंने उसको बांध दिया तो उधर से आवाज़ आती है, क्या तुम उसमें जूते नहीं रखने वाले हो, सेड हैरिस। कौन कहता है, हैरिस। हालांकि वो देख रहा था कि ये क्या कर रहा है, बांध रहा है, लेकिन उस पल का इंतज़ार कर रहा था कि जब मैं वो बांध दूंगा तब फिर जाके वो क्या करेगा, बोलेगा अच्छा जूता भी रखना है। एंड आई लुक्ड राउंड, और फिर मैंने उसकी तरफ घूर के देखा होगा उसने ना बड़े गुस्से से कि ए भाई साहब इतनी देर से आराम से पैर फैलाए बैठे थे, और अगर पहले ही बोल दिए होते कि जूता भी रखना है तो मैं नहीं रख देता। अब जब मैंने पैक कर दिया है, बांध दिया, तो कह रहे हो जूता भी रखना है। एंड फाउंड आई हैड फॉरगॉटन देम, और फिर मुझे भी लगा, मैंने इधर पीछे मुड़ के देखा तो मुझे भी लगा कि एक्चुअली मैं भूल गया हूँ, जूते भी मैं भूल गया हूँ। और इस तरीके से उसको दैट्स जस्ट लाइक हैरिस, एक्चुअली में ये हैरिस की आदत थी। ही कुडेंट हैव सेड अ वर्ड, एक्चुअली में उसको वो पहले कुछ नहीं कह सकता था। अनटिल आई हैड गॉट दी बैग शट एंड स्ट्रैप्ड, जब तक कि मैंने बैग को क्या किया, बंद करके उसको बांध नहीं दिया। ऑफ कोर्स एंड जॉर्ज लाफ्ट, और फिर उसके बाद जॉर्ज क्या करने लगा, हंसने लगा। वन ऑफ दोज इरिटेटिंग, एक्चुअली बहुत ही इरिटेटिंग, उस समय उसकी मुझे हंसी उसकी बहुत ही इरिटेटिंग लगेगी भी भाई। जब क्या होगा, आप कोई काम एक्चुअली में पूरा फिनिश कर चुके हैं, तब एक आदमी आके बोलता है अरे ये तो बाकी रह गया, और फिर क्या होता है, बहुत गुस्सा आता है। सेंसलेस लाफ्स ऑफिस, एक्चुअली में मूर्खतापूर्ण उसकी जो है हंसी थी, मुझे बहुत बुरी लगती थी। दे डू मेक मी सो वाइल्ड, एक्चुअली में कभी कभी मुझे बहुत गुस्सा भी आता है उन बात पे। वाइल्ड मतलब यहाँ पे एंगर दिखाने के लिए है। आई ओपन द बैग एंड पैक द बूट्स इन, मैंने फिर से बैग को खोला और बूट्स को पैक किया। एंड देन जस्ट एज आई वॉज गोइंग टू क्लोज इट, और जैसे ही मैं उसको फिर से बंद करने वाला था, अ हॉरिबल आइडिया अकर्ड टू मी, मेरे दिमाग में एक और अचानक से बात आई। हैड आई पैक्ड माई टूथब्रश, क्या मैंने अपना टूथब्रश पैक किया है। आई डोंट नो हाउ इट इज़ बट आई नेवर डू नो वेदर आई हैव पैक्ड माई टूथब्रश। तो एक्चुअली मैं कहता मुझे नहीं याद है कि पता नहीं मैंने किया भी नहीं किया है, पर हाँ मुझे ऐसा लगता है कि मैंने अपना टूथब्रश पैक नहीं किया है। माई टूथब्रश इज़ अ थिंग दैट हॉन्ट्स मी व्हेन आई एम ट्रैवलिंग, एक्चुअली कहता है कि मेरा टूथब्रश एक ऐसी चीज़ है जो कि मैं ट्रैवल करता हूँ तो मुझे क्या करता है, हॉन्ट करता है। हॉन्ट का मतलब परेशान, बहुत ज़्यादा, ऐसा मतलब भूत की तरीके से दिमाग में सपने अपने आते रहते हैं उसको। एंड मेक्स माई लाइफ अ माइजरी, और इस तरीके से मुझे क्या करता है, टेंशन देता रहता है। मेक्स माई लाइफ माइजरी का मतलब क्या हो गया, मतलब मेरे जीवन को क्या करता है, टेंशन युक्त बना देता है। आई ड्रीम दैट आई हैवंट पैक्ड इट, और फिर एक्चुअली में जब मैं ट्रैवल कर रहा होता हूँ तो मुझे हर बार सपने आते हैं, अरे मैंने ब्रश नहीं पैक किया है, मैंने ब्रश नहीं पैक किया, मतलब ये बात उसके दिमाग में हमेशा चलती रहती है। एंड वेक अप इन अ कोल्ड परस्पिरेशन, और फिर जो है पसीने में एकदम हाँफते हुए उठता हूँ मैं। एंड गेट आउट ऑफ बेड एंड हॉन्ट फॉर इट, और फिर उसके बाद मैं बेड से उठता हूँ, फिर उसके बाद जो क्या करता हूँ, उसको ढूंढना शुरू कर देता हूँ। एंड इन द मॉर्निंग, और फिर सुबह आई पैक इट बिफोर आई हैव यूज्ड इट, और फिर सुबह मैं क्या करता हूँ, बिना पैक किए मतलब ब्रश किए ही मैं उसको पैक कर देता हूँ। फिर एक बार मुझे याद आता है अरे मैंने ब्रश तो किया ही नहीं, और फिर उसको क्या करना पड़ता है, बैग को अनपैक करना पड़ता है, अनपैक अगेन टू गेट इट, फिर उसको ढूंढो। एंड इट इज़ ऑलवेज द लास्ट थिंग आई टर्न आउट ऑफ द बैग, और फिर वो फाइनली जो है
वो आखिरी चीज़ होती है जो मैं क्या करता हूँ, बैग से बाहर निकालता हूँ। एंड देन आई री पैक एंड फॉरगेट इट। और फिर जो मैं दोबारा पैक करता हूँ, मतलब एक्चुअली मैं कहने का मतलब है मैं लास्ट थिंग निकालता हूँ बैग में, मतलब उसको सबसे नीचे रखता हूँ। और फिर जब मैं पूरा उसको निकाल लेता हूँ तो फाइनली ब्रश जब मिलता है तो पूरा सामान रख देता हूँ और पैक भी कर देता हूँ बिना ब्रश के रखे। मतलब फिर से एक बार जो है क्या होता है, फाइनली ब्रश को भूल जाता हूँ। एंड देन आई रीपैक एंड फॉरगेट इट एंड हैव टू रश अप स्टेयर्स फॉर इट एट द लास्ट मोमेंट एंड कैरी टू द रेलवे स्टेशन। और फाइनली जब निकलना होता है घर से, और तब फिर मुझे आता है अरे ब्रश तो भूल ही गया। फिर मैं दौड़ के अप स्टेयर्स जाता हूँ, ऊपर जाता हूँ, और फिर मैं फिर क्या करता हूँ, उस ब्रश को लेके वहाँ से आता हूँ। और फिर फाइनली क्या करता हूँ, रैप्ड अप इन माई पॉकेट हैंकरचीफ। और फाइनली मैं उसको अपनी हैंकरचीफ में क्या करता हूँ, रैप करता हूँ, फिर पॉकेट में रख के ही लेके जाता हूँ। ऑफ कोर्स आई हैड टू टर्न एवरी मॉर्टल थिंग आउट नाउ एंड ऑफ कोर्स आई कुड नॉट फाइंड इट। अच्छा, अब उसको याद आया कि मैंने ब्रश नहीं पैक किया, तो अब क्या करना था भाई, जितनी भी चीज़ें उसमें थी, एवरी मॉर्टल थिंग मतलब जितनी भी चीज़ें उसमें थी जो कि क्या थी, एकदम नॉन लिविंग थी, उनको क्या करना पड़ा, उसको निकालना पड़ा। और ऑफ कोर्स ब्रश उसको नहीं मिल रहा था। आई रमेज्ड, मैंने इधर उधर ढूंढा द थिंग्स। रमेश का मतलब सर्च्ड इन अ हरीड और केयरलेस मैनर, मतलब जो है एकदम इधर उधर, अरे कहाँ चला गया कहाँ चला गया, बड़ी मुश्किल से ढूंढना। तो द थिंग्स अप इनटू मच द सेम स्टेट दैट दे मस्ट हैव बीन बिफोर दी वर्ल्ड वॉज क्रिएटेड। मतलब इस तरीके से मैं चीज़ों को इधर उधर बिखेर देता हूँ कि जिस तरीके से एक्चुअली में जब दुनिया बनी होगी उस तरीके, पहले भाई लोगों ने अरेंजमेंट तो सीखा नहीं होगा, चीज़ें इधर उधर बिखरी रही होंगी इसी तरीके से। वो एक्चुअली में ऐसा लगता है कि सब कुछ एकदम क्या हो गया, मैं पाषाण युग में पहुँच चुका हूँ, और इस तरीके से सब कुछ मेरे चारों तरफ बिखरा हुआ रखा रहता है। एंड वेन क्योस रेंट ऑफ कोर्स आई फाउंड जॉर्ज एंड हैरिस 18 टाइम्स ओवर। और फिर जब क्योस एकदम शुरू हो चुका होता है तो मैं क्या करता हूँ, मतलब एकदम बहुत परेशान होता हूँ, तो मैं तब तक क्या होता है कि लगभग जॉर्ज और हैरिस के ब्रश 18 बार मिल चुके होते हैं, लेकिन मेरे नहीं मिलते हैं। तब तक क्या होता है, मेरे ब्रश नहीं मिलते हैं। बट आई कुडेंट फाइंड माई ओन, लेकिन मेरा खुद का नहीं मिलता है। आई पुट द थिंग्स बैक वन बाई वन, और फिर मैं क्या करता हूँ, एक एक करके सबको फिर से उसमें रख देता हूँ। एंड हेल्ड एवरी थिंग अप एंड शुक इट, हर चीज़ को उठाया मैंने, फिर उसको हिलाया, फिर उसके बाद जो है हिलाने के बाद जो है देखा कि कहीं है तो नहीं। देन आई फाउंड इट इनसाइड अ बूट, और फिर मैंने उसको मुझे कहाँ मिला, वो जूते के अंदर मिला। आई रीपैक्ड वंस मोर, और फिर मैंने पूरा सामान फिर से एक बार पैक किया। व्हेन आई हैड फिनिश्ड जॉर्ज आस्क्ड इफ़ द सोप वाज इन, और जब मैंने फिर से पैकिंग करके बांध के सब रख दिया, जॉर्ज बोलता है साबुन रखे हो कि नहीं रखे हो भाई। आई सेड आई डेंट केयर हैंग वेदर द सोप वॉज इन और वेदर इट वॉजेंट। तो फिर गुस्से में कहता मुझे नहीं फ़र्क पड़ता है साबुन है कि नहीं, मुझे नहीं फ़र्क पड़ता है। एंड आई स्लैम द बैग शट एंड स्ट्रैप्ड इट, फिर मैंने जो है बैग को भड़ाक से बंद किया, अब इसके बाद जो है बांध दिया, जाओ साबुन भूल गए तो भूल गए। एंड फाउंड दैट आई हैड पैक्ड माई स्पेक्टेकल्स इन इट, और जैसे मैंने पैक किया मुझे याद आया मैंने अपना चश्मा उसी में पैक कर दिया है। एंड हैड टू रीओपन, अब फिर दोबारा खोलना पड़ता है। इट गॉट सेट अप फाइनली एट 10:05, फाइनली जो है वो बैग कब बंद होता है, 10:05 पर। एंड देन देयर रिमेंड दी हैम्पर्स टू डू, अब फिर उसके बाद बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो है बची थी। तो हैम्पर्स क्या हो गया, लार्ज बास्केट फॉर कैरिंग फूड, मतलब एक बड़ी सी बास्केट को पैक करना था जिसमें क्या लेके जाना था उनको, फूड, अब उसको भी पैक करना था। हैरी सेड दैट वी शुड बी वांटिंग टू स्टार्ट इन लेस देन 12 आवर्स, हैरी ने कहा कि हम लोगों को बस 12 घंटे से भी कम बचे हैं अपनी जर्नी पे निकलने के लिए। एंड थॉट दैट ही एंड जॉर्ज हैड बेटर डू द रेस्ट, अच्छा उसने सोचा कि खैर अब फाइनली तुम बहुत काम कर लियो, एक काम करो बाकी का काम हम लोग करेंगे, हम और जॉर्ज करेंगे। एंड आई एग्रीड एंड सेट डाउन एंड दे हैड अ गो, और फिर मैंने क्या किया, एग्री किया, हाँ हाँ ठीक है तुम ही लोग करो, और इस तरीके से मैं बैठ गया। तो ये तो था क्या नाम है पैकिंग का फर्स्ट पार्ट। चलिए हम लोग आगे जो है सेकंड पार्ट करते हैं बहुत ही जल्द। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, कीप वॉचिंग पढ़ाई में डीजी।